सब्सक्राइब करें इंडिया ऑन रोड ट्रिप यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को कर लें एक्टिवेट ताकि हमारे नए टूर्स की इंटरेस्टिंग वीडियोस कहीं आपसे मिस ना हो जाएं। मैं जा रहा हूँ बाय। सो फाइनली हम अपने सफ़र के लिए निकल दिए हैं। बहुत सारी परेशानियों के बाद आखिरकार मैं निकला इसमें। अभी बारिश हो रही है इसलिए रेनकोट डाल रखा है सारा, और मौसम अच्छा हो रहा है लेकिन बारिश हो रही है। बारिश रुक जाए तो मौसम का मज़ा आ जाएगा। अभी पहले इसका फ्यूल फुल करवाते हैं। पेट्रोल पंप यहीं पर है। कल ही इसमें एक पंचर लगवाया है इसलिए पंचर किट भी साथ डाल लिया कि पंचर अगर बाई चांस होता है तो दिक्कत ना हो, क्योंकि मैंने पंचर के बाद भी इसे काफ़ी चलाया तो मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं हवा भरने वाला मिल जाएगा तो मुझे प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आज की राइड क्या होगी कैसे होगी कुछ नहीं कह सकता। बहुत लंबी राइड है, बहुत लंबी जर्नी है। 800 किलोमीटर के आसपास है, 750-800 एक दिन में। सो स्पीड तो मुझे यहाँ नहीं मिला, गलती करी नॉर्मल ही भरवा लेता। आगे से भरवा लूँगा, चलो अब भरवाना तो पड़ेगा ही, या देखते हैं आगे स्पीड मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो नॉर्मल ही भरवाएंगे। मैंने इसमें स्टे के हिसाब से कोई सामान नहीं लिया अब तक, केवल जो आज के टूर के लिए मेरे लिए यूज़फुल चीज़ें हैं वो ली हैं। अपना ड्रोन लिया है, कैमरा लिया है, एक एक्स्ट्रा सोनी का कैमरा लिया है, और चार्जिंग के लिए मैंने पावर बैंक ले लिया जो मेरा 13,000 mAh का है, और कुछ ऐसी छोटा मोटा स्टफ़ है। बाकी कोई आइटम नहीं ले रखा हूँ साथ में क्योंकि बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगा फिर टूर में। सो इसका पेट फुल कर दिया है और मेरे को टाइम हो गया है यहाँ से 6:45। दिल्ली अभी धौला कुआं पहुँचने वाला हूँ, 6:45 बज गए हैं और गाड़ी अभी मुश्किल से 316 किलोमीटर टोटल चली है। सो दिल्ली में ही बारिश का सामना करना पड़ गया है। जूते पूरे भीग चुके हैं लेकिन अभी अंदर असर नहीं आया है उनमें क्योंकि वुडलैंड के शूज़ हैं, तो अभी अंदर असर नहीं आया है। लेकिन लग रहा है लेह राइड के लिए शूज़ लेने ही पड़ेंगे। हल्की हल्की सी चमक सूर्य देवता ने भी दे दी है। ये जाम है, बारिश है, अब आगे लग रहा है धूप मिलेगी। कोई बात नहीं, एक शेर याद आया मुझे, हम डरते नहीं तूफानों से, हमने तो तूफान पाले हैं। जो डरते हैं वो मरते हैं, हम मर के जीने वाले हैं। चलो चलते हैं, मिलते हैं आगे बारिश में। वाह, बारिश तो बड़ी गजब हो गई है। पीछे पूरे ग्लव्स भीग चुके हैं, शूज़ भी पूरे भीग गए हैं, लेकिन अभी तक अंदर पानी नहीं लगा है शूज़ में, लेकिन हल्का हल्का जो है ठंडक सी उसकी महसूस हो रही है। और ये मेरी नैना की पहली राइड है, इसे मौसम ने और ज़्यादा खास बना दिया है। हर चीज़ ने इसे खास बनाया है। सो टाइम हो गया करेक्ट 7:15 और ये बारिश रुक जाए बस और मौसम ऐसा ही चलता रहे, मज़ा आ जाएगा कसम से राइड का। सो अभी किसी शहर के आसपास पहुंचा हूँ, नाम नहीं पता मुझे, लेकिन मौसम यहाँ भी बहुत ज़्यादा ख़राब है। मतलब बारिश हो रही है, पानी काफ़ी भरा हुआ है, पीछे भी काफ़ी पानी भरा हुआ था, अभी भी वही हाल चल रहा है। पूरा वाइज़र जो है वो मिट्टी वाला हो गया है और गाड़ियों के तो क्या कहने, किस प्रकार से चलते हैं कुछ आपको पता नहीं चलेगा। सो एक टोल प्लाज़ा और क्रॉस हो गया है, 2 टोल प्लाज़ा क्रॉस हो चुके हैं। पता नहीं कहाँ पे हूँ, बारिश हो रही है, चला जा रहा हूँ।
करीब अभी 110 किलोमीटर 110 किलोमीटर कवर करे हैं। हालत देख रहे हो क्या हो गई है, ग्लव्स पूरे भीग चुके हैं। ओह माय गॉड। सो बाइक की हालत ख़राब है, ये राइड और ज़्यादा टफ होती जा रही है। अब यहाँ से चलते हैं, टाइम हो गया है 8:45, 1 घंटा और लग जाएगा। अब यहाँ से 125 किलोमीटर अभी और है। क्या करके मानोगे भाई, आई थिंक ये आमेर का किला है इधर साइड, और आमेर के आसपास चल रहा हूँ। बहुत बढ़िया मौसम हो रहा है, बहुत गजब। बारिश नहीं है यहाँ पर बिल्कुल भी, ऐसा ही मौसम है एकदम। हवा चल रही है बढ़िया मस्त मस्त। तो ऐसा ही मौसम अगर मेरे को पूरे रास्ते मिला तो मेरा सफ़र यूँ चुटकियों में ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अगर बारिश होती है तो सफ़र तो ख़त्म होगा ही, लेकिन हैप्पी एंडिंग नहीं होगी, हैप्पी एंडिंग। सो अभी मैं जयपुर में पहुंच चुका हूं। टाइम हो गया 10:30, सुबह 7 बजे निकला था। 3.5 घंटे लगे। बारिश और जाम बहुत ज़्यादा था, वो आप देख चुके होंगे। और कुछ भाई सो मेरी इनसे पहले ही बात हो गई थी कि मैं जयपुर आऊँगा तो यहाँ से मिल के ज़रूर जाऊँगा। तो जयपुर में इस समय हूँ, ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। यहाँ से आगरा के लिए निकलूँगा। आगरा में भी 3 बजे से पहले आगरा लग जाऊँ, लंच वहाँ करूँगा और उसके बाद डिनर दिल्ली में करूँगा। मतलब एक गोल्डन ट्रायंगल जो मेरा बनेगा, ये बनेगा जयपुर आगरा दिल्ली का। जयपुर में ब्रेकफास्ट कर रहा हूँ, आगरा में लंच होगा और दिल्ली में डिनर। सो दीपक भाई को यहाँ से अलविदा कहते हैं, क्योंकि इसके बाद हम दीपक भाई से या तो दिल्ली मिलेंगे या फिर गोवा कभी आएंगे, तो इस रूट से बिल्कुल बिल्कुल जरूर मिलते हुए निकलेंगे। बाकी दिल्ली आओ यार, मिलेंगे बिल्कुल भाई, है ना। तो अब यहाँ से चलते हैं। बाइक भी रेडी है अपनी, बिल्कुल एकदम सुपर पावर में, और बहुत बढ़िया एवरेज दे रही है। 25 के आसपास का भी जो है एवरेज इसका निकल रहा होगा। चलो यार, थैंक यू, मिलते हैं दीपक भाई। तो अब यहाँ जयपुर से निकल रहे हैं आगरा के लिए, और काफ़ी अच्छा लगा भाई लोगों से मिलके, क्योंकि मैं अकेला आता, अकेला बैठ के ब्रेकफास्ट करता तो उतना मज़ा नहीं आता। तो 1 घंटा कैसे निकल गया पता ही नहीं चला। अभी 11:15 हो गए हैं। करीब मुझे 3 घंटे यहाँ से लगने चाहिए, क्योंकि गूगल 4 घंटे कह रहा है, तो मेरे को 3 घंटे लगने चाहिए। लेकिन हो सकता है मैं बीच में कहीं पे रुकूं, क्योंकि मौसम अब अच्छा हो गया है। मैंने अपना रेनकोट ये सब उतार दिया, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें गर्मी लग रही थी। अब इसमें थोड़ा फ्री फील हो रहा है। क्या बात, हा, बैलेंसिंग देख रहे हो इसकी, नैना, क्या बात है। काफ़ी बढ़िया मौसम हो रहा है। बारिश तो ऐसा लग रहा है जैसे मेरा पीछा कर रही होगी। दिल्ली से यहाँ तक आ चुकी है, लेकिन अभी क्या है कि मैं बारिश के पीछे हूँ, और होपफुली बारिश आगे रहे, मैं पीछे रहूँ, तो मेरा मज़ा, सफ़र बहुत बढ़िया कट जाएगा। और चलेंगे कहीं रास्ते में, आगे ड्रोन शॉट्स लेंगे। सो अभी मैं जिस एरिया में चल रहा हूँ, यहाँ पत्थर से रिलेटेड बहुत काम है, बहुत सारा काम है नक्काशीदारी का। एक से एक देखो, बुद्ध की मूर्ति, शेर की मूर्ति, ये पत्थर में नक्काशीदारी करके यहाँ पे ये देखो बनाया गया है, पूरे में सजा हुआ है, बहुत सुंदर है। वाव। अब ये जगह कौन सी है मुझे पता नहीं, अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट डाउन करके बताओ कि जगह कौन सी है। बहुत सुंदर जगह है, और बहुत सुंदर काम कर रखा है। जो हाथ का काम है बहुत ही प्यारा और सुंदर हो रखा है। मज़ा आ गया इसे देख के। तो
सो यहाँ थोड़ी देर रुकते हैं, यहाँ की वादियों का मजा लेते हैं। ओह माय गॉड, अभी तक मैं चल लिया हूँ जयपुर से 16 किलोमीटर और दिल्ली से चला हूँ टोटल 358 पॉइंट कुछ किलोमीटर। ओह माय गॉड, थोड़ा सा हाथ में दर्द है। बाकी क्या व्यू है यार, ये देखो, गजब। खेत ही खेत है, साइड में पहाड़ियाँ हैं, रोड है। हाँ हाँ हाँ, और हम हैं और हमारी नैना है। क्या बात, क्या बात, क्या बात। अभी हम आगरा से 130 किलोमीटर की दूरी पे हैं और लोकेशन यहाँ की बहुत अच्छी है, तो कुछ ड्रोन शॉट्स लेते हैं। बाकी जो राइड का मज़ा है ना, मज़ा ही मज़ा है भाई। मतलब ऑसम राइड चल रही है, एकदम स्मूथ चल रही है। मेन चीज़ है मौसम साथ दे रहा है। बारिश बीच में कहीं पे हो रही थी, आपको बताया था। उसके बाद हल्की फुल्की बारिश के बाद कहीं बारिश नहीं है। और हवा का प्रेशर देख रहे हो, ये देखो, बालों को पता चलेगा। ये देखो, शायद से माइक में भी विंड प्रेशर आ रहा होगा, लेकिन क्या कर सकते हैं। सब चलते हैं यहाँ से, काफ़ी देर हो गई, 2:30 बजने वाले हैं। और एक बार देख लो, कुछ छूटा तो नहीं है। यहाँ पे मैंने बैग वैग सब रखा हुआ था, तो कुछ छूटा नहीं है, सब पैक कर लिया है। पहली बार राइड में इतना मज़ा आ रहा है। चलते हैं यहाँ से। तो यहाँ बारिश हो चुकी है और धूप भी आ गई है। अच्छा मौसम हो रहा है यहाँ का भी, लेकिन उस एरिया में सारे काले बादल हो रहे हैं। पता नहीं कौन सा एरिया हो। दिल्ली रहा हूँ, अगर दिल्ली हुआ तो मेरे लिए मुसीबत और बढ़ जाएगी। हाँ, क्या करें इन आरटी ऑफिसर्स का। चेक पोस्ट लगा देते हैं हर बार बीच बीच में। ये देखो कैसे बैठे हैं। हल्का सा भी झटका आया और पीछे वाली सबसे पहले जाएगी। उसकी गर्दन दबा के बैठी हुई है, अगर गई तो दूसरे को भी ले जाएगी। ये टूर तो मुझे याद रहेगा। ये मेरी नैना का पहला टूर है, पहली राइड है, इतनी लॉन्ग राइड जिसमें 700-800 किलोमीटर के आसपास कवर करेगी। तो सामने शीशे में नैना दिखाई दे रही है, बड़ी धांसू लग रही है, दोनों लाइट्स जली हैं। अभी इसमें एलईडी लगवाऊंगा तो और भी गजब लगेंगी। तुम्हारा भाई भी कोई कम नहीं लग रहा नैना के ऊपर बैठा हुआ। पौने 6 और करीब करीब 2 घंटे में दिल्ली लग जाऊँगा यहाँ से। बहुत तेज भूख लग रही थी तो रुकना पड़ा। पहला टोल क्रॉस हुआ अभी, 180 के आसपास दिल्ली और रह गया होगा। कैमरा निकालने की हिम्मत नहीं हुई, इसलिए गोप्रो से शूटिंग कर रहा हूँ इसमें। सो अब यहाँ से निकल रहा हूँ। हल्की हल्की बारिश चालू होने वाली गई है। ये आप देख रहे होगे इसमें, तो बारिश तेज़ हो उससे पहले निकल जाना चाहिए। और इंस्टाग्राम पे कुछ पोस्ट डाली है, आप देख सकते हैं। अगर तो इंस्टाग्राम की आईडी नीचे आ रही होगी यहाँ पे, या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलो चलते हैं।
जितनी थकान पूरे रास्ते में नहीं हुई थी 700 किलोमीटर में, उतने दिल्ली का जाम कर देगा। किलोमीटर हो गए टोटल 1018 तो टोटल हो गए, और जो आज चले हैं वो हो गए हैं 706.9, तो टोटल 707 किलोमीटर हो गए। सो गाइस मैं 8:30 बजे घर पहुंच गया था। अभी टाइम हो गया है 9:52, 10 बजने वाले, और अब सोने का करूँगा क्योंकि बहुत थकान हो रही है। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी है, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। सो दैट्स ऑल फॉर नाउ। दिस इज राजकुमार फ्रॉम इंडिया रोड ट्रिप। बाय बाय, टेक केयर।